लाला, अच्छा ધોધ આવી ગયો। ત્યાં હતા ને फोटो नहीं वीडियो शूटिंग आले पहला हूँ उतारी लो पाछी फोटो लेट मी कैप्चर तो चले भी फास्ट। गिरा धोध, कहाँ गिरा वो पता नहीं, लेकिन यहाँ तो ज़रूर गिरा। चलो हम आपको शेयर कराते हैं गिरा धोध की। लेट्स गो देयर। ओके बहुत सारे पत्थर हैं यहाँ पे। देखने से बहुत ही अच्छा लगता है, मन को सुकून मिलता है, आँखों को आराम मिलता है। ऐसा ही हमारा ये है गिरा धोध। देखते हैं कितना मज़ा आता है उसके पास जाके, उसको महसूस करते हैं, उसका एहसास करते हैं। देखिए, और ये है हमारे छोटे से बड़े से चारू भाई। वैसे तो वो भी अपने मशगूल है शूटिंग करने में, और ये प्रकृति का आनंद ले रहे हैं बाय मोबाइल, पर हमें लगता है हमें और करीब जाना चाहिए और इसका थोड़ा दिलचस्प एहसास करना चाहिए, आई थिंक, राइट। चलो चलते हैं, देखते हैं, सोचते हैं, और क्या कहते हैं अपने जो कुदरत की क्या कहते हैं लीला है, प्रकृति है, उसका जो आनंद लेना है तो थोड़ा दूर से ही उसको महसूस करना बहुत ही अच्छा रहेगा मेरे हिसाब से, ठीक है। और यहाँ पे देखिए नाश्ते के लिए भी सब कुछ मिलता है और आँखों को ठंडक के लिए अच्छी सी परिया भी है। तितली माने जलेबी बाई। आई थिंक यू गॉट माई पॉइंट। जलेबी बाई, हाँ हाँ, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दैट सॉन्ग, राइट। ओके, देखिए क्या भरपूर आनंद ले सकते हैं, आँखों को आराम ले सकते हैं और मन को जो बेचैनी होती है उसको शांत कर सकते हैं बाय दिस धोध, यू नो। हाँ हाँ, लेकिन यहाँ पे बहुत ही ख्याल रखना पड़ेगा हमें कहीं गिर ना जाए, ठीक है। हाँ देखिए, ये है प्रकृति का एक अलग ही एहसास, और हम अपने इसको महसूस भी कर सकते हैं। यहाँ पे शायद कुछ मरा हुआ है, कौवे बहुत सारे हैं इसलिए मैं बोल रहा हूँ। हाँ हाँ, देखिए कितना अच्छा है।